एक्सरसाइज 8.1 अप टू क्वेश्चन नंबर फोर्थ वी हैव फिनिश्ड. लेट अस स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ. स्विच ऑफ द फैंस आई सेड. अगले पीरियड चलो लेना क्वाइट क्वाइट. चलो फिर घर जाके चला लेना. यस क्वाइट आई सेड कीप क्वाइट. क्वेश्चन नंबर फिफ्थ एक्सरसाइज 8.1 फिफ्थ क्वेश्चन इज शो दैट इफ इन ए क्वाड्रिलेटरल डायगनल्स आर इक्वल परपेंडिकुलर. डोंट टेस्ट माई पेशेंस आई एम टेलिंग यू. अपने ना हंसी भी अपने कंट्रोल कर ले. Prove that if diagonals of a quadrilateral they are equal, bisect each other and are perpendicular, then the quadrilateral is going to be a square. This we want to prove. First of all, make a figure. And write down the given. Given a quadrilateral ABCD given मैंने जब तक पूछा नहीं ना कुछ मुंह अपने बंद रखना. given a quadrilateral ABCD in which AC and BD are diagonals, in which AC and BD are diagonals intersecting at O, AC and BD are diagonals intersecting at O such that AC is equal to BD, AO equal to OC, OB is equal to OD, and AC perpendicular to BD. Diagonals are equal, they are bisecting, that means wherever they are meeting, they are dividing themselves into two equal parts, AO equal to OC and OB is equal to OD. And moreover, they are perpendicular. They are meeting at 90 degree. That means AC is perpendicular to BD. And we need to prove ABCD is a square. To prove that ABCD is a square, it is sufficient to prove that all the sides of this quadrilateral ABCD, they are equal and each angle is 90 degree. So first of all, we will prove that how all the sides, they are equal. सबसे पहले हम सारी sides को equal prove करेंगे. उसके लिए, we will consider two triangles one by one. Wear your mask. We will consider, first of all, we are going to consider triangle AOB and triangle COB. Write down, in triangle AOB and triangle COB. Consider the two triangles. Haan ji, we have started with the proof. In triangle AOB and COB. Anandita, Arpita, Arshdeep Kaur, Chaitanya, Dhairya, Arshdeep Singh. ध्वनि गरिमा गुरलीन गुरशान गुरपाल हर्षित बेदी हर्षित शर्मा इशिका जपजी जयंत केशव ख्वाहिश कीर्तिमा कृष्णा कृति लक्ष्य लवण्या मान्यावित प्लीज डोंट इंटरप्ट इन बिटवीन मान्यावित निवेदिता नवनूर प्रभजोत एंड राघव सिमरन तुषार दीज आर द डिफॉल्टर्स ऑफ चैप्टर नंबर 13. इफ टूडे प्लीज क्वाइट. इफ टुडे यू आर गिविंग देन इट्स ओके. अदरवाइज मैंने 13 चैप्टर किसी का बार बार मैंने आपकी मिनते नहीं डालनी कि कॉपी दो. योर रिस्पॉन्सिबिलिटी शुड बी देयर टू गिव मी द कॉपी. बेटर अंडरस्टैंड. अभी प्लीज क्वाइट. जिनके नेम्स मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पे दे आर डिफॉल्टर. उनकी कॉपी चेक नहीं हुई. प्लीज हाँ चलो अभी ले लेना कॉपीज इनकी जैसे छुट्टी होगी. यस so we are considering the triangle AOB and triangle COB. So taking AO equal to CO, this is given to us as the diagonals they are bisecting, and we can have OB equal to OB common side.
And moreover, if I am considering this to be angle 1, this to be angle 2, you can write angle 1 is equal to angle 2, 90 degree each. These two angles, they come out to be right angle, that means they are 90 degree each. So you can see by SAS rule, triangle AOB, this is congruent to triangle COB. Dono triangles aapas mein congruent ho gaye. Wear your mask. Triangles congruent ho gaye. AOB is congruent to COB. Both the triangles, they are getting congruent. Now by CPCT, you can have AB equal to CB. Mark it to be one. आपके पास ये दोनों साइड्स इक्वल आ गई. मैं बता रही हूँ, सारी क्लास चुप बैठी. अगर एक बीच में से एक बच्चा भी बोल पड़ा ना आज, देख लेना उस पे सारे गुस्सा आएगा. सारी वही कल्प्रिट होगा पूरी क्लास में से. ए बी इक्वल टू सी बी, ठीक है, ये आ गया. राइट डाउन सिमिलरली, बाकियों को हम सिमिलरिटी से लिख देते हैं. नो नीड टू प्रूव द फोर कॉन्ग्रेंसी फॉर अ सिंगल कॉज. सो यू राइट सिमिलरली दिस सी बी, ऑर्डर में चलो, दिस इज इक्वल टू सी डी. CD is equal to DA. And CD, BC is equal to CD. यहां पे रुके, यहीं पे शुरू. CD is equal to DA. And then DA is equal to AB. If you see that you start from AB and you reach at AB, अगर हमने जिस साइड से शुरू किया उसी साइड पे हम वापिस पहुंच गए, इसका मतलब ये सारी साइड्स का इक्वल होना जो है वो 100% श्योर है. सो फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1, 2, 3 and 4 वी कैन हैव ए बी इज इक्वल टू सी बी, सी बी इज इक्वल टू सी डी एंड सी डी इज इक्वल टू डी ए. मार्क इट टू बी इक्वेशन नंबर 5. सो ऑल द साइड्स दे आर कमिंग आउट टू बी इक्वल. जस्ट आई एम कंसिडरिंग दीज फोर इक्वेशन, चारों इक्वेशन को कंबाइन करके हमारे पास जो चारों साइड हैं दे कम्स आउट टू बी इक्वल. दैट मीन्स हाफ ऑफ द वर्क बीन डन बी फॉर अ स्क्वेयर साइड शुड बी इक्वल, दैट वी हैव प्रूव्ड दैट द साइड्स आर इक्वल. नाउ वी नीड ईच ऑफ द एंगल टू बी 90 डिग्री. हमें सारे के सारे एंगल जो हैं वो 90 डिग्री चाहिए. सी, वैसे तो अगर इसकी साइड सारी इक्वल आ गई हैं, तो यू नो दैट इफ द साइड्स आर इक्वल देन इनिशियली वी आर हैविंग इट टू बी रोम्बस. ये रोम्बस बना, जब तक इसके एंगल 90 डिग्री नहीं हो जाते ये स्क्वायर नहीं बनेगा. तो बट वी कैन यूज दैट नाउ इट इज अ रोम्बस. ठीक है, दो तरीके होते हैं इन क्वेश्चंस को करने के. या तो मैं बीच बीच में ये लिखते जाऊं कि इन प्रॉपर्टी से ये रोम्बस बन गया, वहां से ये प्रॉपर्टी आ गई, ये तरीका ज्यादा बेटर है. या फिर मतलब हम कॉन्टिन्यूटी में चले, मतलब मुझे पैरेलल लाइंस का कॉन्सेप्ट यूज करना है. शुड आई प्रूव द लाइंस टू बी पैरेलल कि मैं इसको पहले रोम्बस लिख के फिर पैरेलल लिख दूं? रोम्बस लिख के पैरेलल लिख तो दूंगी पर पेपर में मुश्किल. रोम्बस तो बन गया ये, रोम्बस तो बन गया ये, ऑल साइड्स इक्वल देन इट इज अ रोम्बस, है ना. कंफ्यूजन रहेगी पेपर में कि अब इसको रोम्बस बताना है. सो बेटर है कि हमें अब देखो एंगल्स 90 डिग्री चाहिए. आई टोल्ड यू व्हेनेवर यू नीड टू प्रूव द एंगल्स टू बी 90 डिग्री यू शुड हैव सम ऑफ द टू एंगल्स टू बी 90 डिग्री. Only then the both will come, sum of the two angles to be 180, only then the both will come 90. So if I consider angle A and B and I want their sum to be 180 degree, then they should be the adjacent angles. They should be the, you can say co-interior angle. And co-interior angles, they can occur in the case of parallel lines. That means I should have these lines to be parallel. Mere paas ye lines parallel honi chahiye. Tabhi I can write A plus B equal to 180. अब या तो मैं कॉन्ग्रेंसी के थ्रू अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल प्रूव करूं और बोलूं कि ये लाइन पैरेलल्स हैं, या फिर मैं यहां से लिख दूं एज ऑल द साइड्स कम आउट टू बी इक्वल देयरफॉर इट इज अ रोम्बस एंड इन रोम्बस ऑल साइड्स ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल. व्हिच मेथड यू लाइक द मोस्ट? लिख दूं इसको रोम्बस एज द साइड्स कम्स आउट टू बी इक्वल देयरफॉर एबीसीडी इज अ रोम्बस, रोम्बस इज हैविंग ऑल द क्वालिटीज व्हिच द पैरेललोग्राम इज हैविंग देयरफॉर द ऑपोजिट साइड्स आर लिख दूं सीधा पैरेलल. सो अभी साइड्स हमारे पास इक्वल आई. दिस इंप्लाइज एबीसीडी इज अ रोम्बस एंड दिस इंप्लाइज
that AD is parallel to BC. Sides parallel ho gayi. And if the sides are parallel, we can take co-interior angles. Their sum is 180. So I can have these two sides parallel. This angle A and angle B, they can be considered as co-interior angles. And in case of parallel lines, co-interior angles are always, always supplementary. So write down, this implies A plus B, this is 180 co-interior angles. These are the co-interior angles. नहीं पता चला इस तरफ सम 180 होना जरूरी होता है तभी ईच एंगल 90 डिग्री आएगा. जब तक सम 180 नहीं आया तो आपके पास 90 डिग्री आ ही नहीं सकता. नाउ इफ आई वांट देम टू बी 90 दे बोथ शुड बी इक्वल एंड फॉर देयर इक्वालिटी आई नीड टू प्रूव विद कॉन्ग्रेंसी. सो थोड़ा मुश्किल है क्वेश्चन, थोड़ा लेंथी भी है. हाँ तो वही कोशिश. अच्छा लिसन लिसन, शी वांट्स टू से कि इस ट्रायंगल को ले लो, यहाँ पे दो ये दोनों साइड इक्वल आ गई तो बेस एंगल्स इक्वल. इस ट्रायंगल को ले लो यहाँ पे, एक मिनट, जो आप कह रहे हो उसके थ्रू नहीं हो सकता एंगल्स, पर ये जो नमीत ठीक कह रही है चल भी सकता है ऐसे, बिकॉज दी टू साइड्स आर इक्वल. अभी हमने प्रूव किया, अगर मैं ये ट्राइंगल लू इसमें दो साइड्स इक्वल हैं तो बेस एंगल्स क्या हो गए, इक्वल. तो हाउ वी कैन से दैट दिस इज 90, दोनों इक्वल एंगल. ये ऐसे बनेगी, टू टाइम्स एंगल वन प्लस एंगल बी इज इक्वल टू 180, देन हाँ इक्वल कुछ भी हो सकता है ना, इट कैन बी 30. सो वी कांट ऑप्ट दिस मेथड. हाँ जी आप क्या कहना चाहते हो कृष्ण, प्लीज एक वन बाय वन. हाँ जी तो वही कह रही है, वो उससे बात नहीं बन रही, वो छोटा एंगल बन रहा है, पूरा एंगल ए नहीं है. सो यू नीड फुल एंगल ए एंड बी. So for that you need their sum to be 180 that I have taken by taking it to be a rhombus, and now I need angle A and B to be equal, and for that two triangles need to be congruent. One I am taking triangle DAB, another I am taking triangle CBA. Of triangle DAB, throw whatever you are eating in the dustbin. Hurry up, you are eating something. अच्छा निकल लिया, अच्छी बात है. चलिए DAB and CBA दो ट्राइंगल लेने हमने. राइट डाउन इन ट्राइंगल DAB. बच्चे जितने डिसिप्लिन होना लक्ष्य उतने अच्छे लगते हैं, और आप बात मान लेते हो पर पता नहीं आपको थोड़ी देर बाद में क्या हो जाता है, फिर उसी ट्रैक पे आ जाते हो. एंड ट्राइंगल CBA, दो ट्राइंगल्स हमने लिए. वी विल प्रूव देयर कॉन्ग्रेंसी टू प्रूव द टू एंगल्स टू बी इक्वल. तो सबसे पहले तो DA इक्वल टू BC प्रूव द अबव, राइट AB कॉमन, एंड मोर ओवर डायगोनल्स आर इक्वल, सो आई कैन हैव BD इज इक्वल टू DB इज इक्वल टू CA. दिस इज आल्सो गिवन टू अस. चलिए तो यहाँ पे रोम्बस में सिर्फ एक प्रॉपर्टी लगने से कि उसके डायगोनल्स इक्वल हो गए तो वो स्क्वायर बन गया, इट्स नॉट नेसेसरी. वी नीड टू प्रूव द एंगल टू बी 90. किधर डीबी इक्वल टू सी ए, दिस इज गिवन, दैट मीन डायगोनल्स आर गिवन टू बी इक्वल. सो बाय ट्रिपल एस रूल यू आर हैविंग ट्राइंगल डीएबी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल सीबीए. And by CPCT, this implies angle A is equal to angle B. Middle वाला angle, पूरा वाला angle हम लेंगे. A and B, they are equal. Equation number 7. From 6, using 7. From 6, पहले मेरे को जैसे करा रही हूँ वैसे करा रहे हैं, तो फिर आपकी भी बात सुन लेती हूँ.
from 6 using 7, replace one angle by the other. So you can have angle B replaced by angle A. This is 2 times angle A, 180. So this implies angle A is equal to 90. This implies angle A is equal to B by CPCT, equation number 7. From 6 using 7. From 6, you play, please keep quiet. From 6 using 7, we are having A 90, also B 90. A and B hum 90 le aaye. A and B, they comes out to be 90. Write down similarly. Prove karne ki zarurat nahi hai. Similarly, angle C and angle D. C equal to D equal to 90. Seedha likho. Similarly, angle C equal to angle D equal to 90. Similarly, angle C is equal to angle D is equal to 90. Therefore, last me conclude karo. Therefore, ABCD is a quadrilateral. Therefore, ABCD is a quadrilateral in which all sides are equal. Therefore, ABCD is a quadrilateral in which all sides are equal and each angle is 90 degree. All sides are equal and each angle is 90 degree. This implies that ABCD is a square. हाँ फिर वही प्रूफ किया लिख दिया सारे एंगल्स 90 यस दिस इज ऑल अबाउट इन विच वी हैव प्रूव दैट इफ अ क्वाड्रिलेटरल इज हैविंग ऑल द प्रॉपर्टी दैट द डायगोनल शुड सेटिस्फाई देन दैट क्वाड्रिलेटरल इज गोइंग टू बी अ स्क्वायर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 6 आवाज नहीं किसी की आनी चाहिए मुझे क्वेश्चन नंबर 6 सिर्फ जब भी हमें कोई चीज प्रूफ करनी है एक चीज याद रखनी हमारे टारगेट ध्यान हमारा टारगेट था साइड्स इक्वल प्रूफ करना कॉन्ग्रेंसी से हो गया ठीक है फिर हमारा टारगेट था एंगल्स को 90 प्रूफ करना पहले दोनों का सम 180 चाहिए था उसके लिए पैरेलल लाइन चाहिए थी पैरेलल लाइंस के लिए रोम्बस रोम्बस से पैरेलल लाइंस आई फिर एंगल्स की इक्वालिटी के लिए कॉन्ग्रेंसी की एंड वी रीच द रिजल्ट ईशान कहता मैडम पागल हो गया ऐसे ये कह रहा ईशान चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन डायगोनल एसी ऑफ पैरेललोग्राम एबीसीडी बाइसेक्ट एंगल ए सबसे पहले पैरेललोग्राम एबीसीडी बनाइए मैं थप्पड़ बहुत जोर से लगाऊंगी टाइम पूछ रहे हो आप इट मींस यू आर नॉट मतलब इंटरेस्टेड इन द लेक्चर राइट डाउन गिवन गिवन अ पैरेललोग्राम एबीसीडी अ पैरेललोग्राम एबीसीडी इन विच अ पैरेललोग्राम एबीसीडी इन विच डायगोनल एसी bisects angle A. A parallelogram ABCD in which diagonal AC bisect angle A, that means angle 1 is equal to angle 2. This is given to us. Bisection ka matlab kya hota hai? Angle is divided into two equal parts. So I am taking angle 1 to be equal to angle 2. 1 and 2 equal ho gaye. Yes. Write down First to prove AC bisects angle C. We want to prove AC bisects angle C. Quiet all of you. Awaaz band. AC first bench keep quiet. AC bisects angle C. This we want to prove. ABCD is given to be a parallelogram. So I am marking this angle to be 3 and 4. When I can say that AC bisects angle C? When angle A is equal to angle
When angle 3 is equal to angle 4. अगर हमारे पास 3 and 4 दोनों equal आ जाएं, then we can say that AC bisects angle C. Let us start with the proof. Write down proof. Angle 1 is equal to angle 2 given. Angle 1 is equal to angle 2. This is given to us. Awaaz nahi. And you know, ABCD is a parallelogram. Parallelogram means opposite side parallel. So we are having AD parallel to BC. This side is parallel to this side. So I can have angle 1 is equal to angle 3. Alternate interior angles. Being parallel sides, they can give us interior angles that I am taking, and this is angle 1 is equal to angle 3. Alternate interior angles. BC, therefore alternate interior angles we can take. Equation number 2 we have formed. Similarly, you can have CD parallel to AB. Considering this to be transversal, you can have angle 4 is equal to angle 2. 1 minute, listen. Angle 4, write down, angle 4 is equal to angle 2 because AB parallel to CD, therefore alternate. 1 minute. Alternate interior angles. Every pair of opposite sides parallel. In parallelogram, each pair of opposite sides are equal and as well as parallel. Yes. अब देखो अभी तक हमने जो किया, आई जस्ट वॉन्ट कि मेरे पास सारे एंगल्स इन्वॉल्व हो. अगर मैं सिर्फ ये दो रिलेशन रखती तो मेरे पास 3 एंगल तो होता, 4 एंगल नहीं होता. दैट्स व्हाई आई डिवाइड द अनदर रिलेशन इन विच आई एम हैविंग एंगल 4. नाउ आवर टारगेट इज टू प्रूव एंगल 3 इक्वल टू एंगल 4. अब देखना जरा ध्यान से, 3 प्लीज, 3 को 4 के इक्वल प्रूव करना है. आई विल स्टार्ट विद एंगल 3. पहले लिखो फ्रॉम 1, 2 and 3. From 1, 2 and 3. Starting with angle 3. And you tell me, out of these 3 equation, angle 3 is equal to what? And angle 1 is equal to what? Angle 2. Angle 2 is equal to what? Angle 4. Sare equal aage? Hame kaun se chahiye? 3 and 4. This implies 3 is equal to 4. And this implies AC bisect C. Hence proof. Angle C. सिर्फ एंगल्स का झोलमोल है, उनको इकट्ठा करके हमारे पास सब कुछ आता है. यस, लेट अस स्टार्ट विद द सेकंड पार्ट इन विच वी वांट टू प्रूव दैट एबीसीडी इज अ रोम्बस. अभी भी मुझे आवाज आ रही बीच बीच में. सेकेंड पार्ट इज टू प्रूव ए बी सी डी इज अ रोम्बस. आवाज बंद. टू प्रूव ए बी सी डी इज अ रोम्बस. देखो बेटे ध्यान से, पैरेललोग्राम है, सारी ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं. अगर सारी साइड्स इक्वल हो जाएं, देन इट विल बिकम अ रोम्बस. सीधी सी बात है, we are having AB equal to CD and AD equal to BC as ABCD is a parallelogram. ये हमें पता है कि ABCD के इक्वल है and ADBC के इक्वल है. Why I am taking the properties of side? Because I want all the sides to be equal. So जो sides equal है वो मैंने लिख ली. अब जहां पे हमारे ये सारे एंगल्स इक्वल आए थे ना, इसको इक्वेशन नंबर 1 बोलो. नहीं, 1 2 ऑलरेडी है, 3 बोलो. जहां पे ऑल एंगल्स दे कम्स आउट टू बी, इसको फिर 4 बोलो. मार्क इट टू बी 4. हाँ, यस, इक्वेशन नंबर 4 मार्क कर लो. नाउ देखना अभी क्या होगा. राइट डाउन
देखो बेटे लिसन, लुक एट द बोर्ड। जब हमें ऑपोजिट साइड्स इक्वल दी हो और हमें सारी साइड्स इक्वल प्रूव करनी हो, देन द क्वेश्चन इज जस्ट यू प्रूव द एडजेसेंट साइड्स इक्वल। आप इनमें से कोई एक पेयर ऑफ एडजेसेंट साइड इक्वल प्रूव कर दो, यू विल रीच द रिजल्ट। देन इफ आई कंसीडर दिस ट्रायंगल एंड आई वांट टू प्रूव दैट, एक मिनट, आई वांट टू प्रूव AB equal to BC. I want to prove that the two sides of the triangle are equal, and it will happen only in the case if the base angles are equal. So we are having angle 2 equal to angle 3. Write down angle 2 equal to 3 from 4. Angle 2 equal to 3 from equation number 4. मैं congruency तो कर ही नहीं रही। Angle 2 is equal to 3. That means angle 2 is equal to 3. That is using equation number 4. Write down, this implies, bache shabash, angle, start karo yahan se, opposite sides equal being parallelogram. Now 2 is equal to 3. This implies AB equal to BC. AB equal to BC, reason लिखो, sides opposite to equal angles are equal. Sides opposite to equal angles are equal. तो AB हमारे पास BC के equal आ गई। हमें तो ये सारी sides आपस में equal चाहिए। ये जो बनी थी हमारे पास, इसको राउंड करके इक्वेशन नंबर 5 बोल दो, और जो अभी आई इसको 6। 5 जिसमें हमने ऑपोजिट साइड्स इक्वल लिखी थी, क्वाइट 5 इक्वेशन इज दैट इन विच वी हैव रिटन ऑपोजिट साइड्स टू बी इक्वल, एंड 6 इज दिस दैट वी हैव ऑब्टेन राइट नाउ। राइट डाउन नाउ फ्रॉम 5 एंड 6 देखना जरा, दिस ए बी क्वाइट, दिस इज इक्वल टू बी सी, ए बी बी सी के इक्वल है, और इधर से बी सी किसके इक्वल है, ए डी के इक्वल। एंड एक चीज आपको और दिख रही होगी, यहां पे ए बी किसके इक्वल है, सी डी के। सारी की सारी साइड्स हमने साइड्स की प्रॉपर्टी यूज करते हुए इक्वल प्रूव कर दी। This implies ABCD is a rhombus. Write down. This implies AB BC के इक्वल था, BC उधर से CD के इक्वल हुआ, AD के इक्वल हुआ, moreover AB CD के इक्वल भी था। सारी साइड्स इक्वल आ गई। Write down. This implies ABCD is a rhombus. Yes. Next question. नेक्स्ट मैंने आपको बोला टाइम पूछने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, देख लो कोई असर नहीं। ए बी सी डी इज अ रोम्बस, शो दैट डायगनल्स ए सी, चैतन्य लुक एट योर बुक, शो दैट डायगनल्स ए सी bisect A as well as angle C and also diagonal BD bisect B as well as D. Make the figure. Figure बनाइए. Write down given. मैंने अभी एक ही diagonal लिया, दूसरे के लिए आप खुद करोगे, मैं एक के लिए प्रूव करवाऊंगी. Given ABCD is a rhombus in which AC is diagonal. ABCD is a rhombus in which AC is diagonal. Write down two proof. We'll continue.